हेलो एवरीवन, टेस्टी ट्रीट्स में आपका स्वागत है। अगर सर्दियों के मौसम में आपको सर्दी जुकाम जल्दी पकड़ लेता है तो आप नानी दादी के इस नुस्खे को एक बार ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही चटपटी और फ़ायदेमंद यह कच्ची हल्दी और अदरक की गोली बनकर तैयार होती है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ अदरक और कच्ची हल्दी लिया है। इन दोनों को गैस के ऊपर एक जाली रखकर पका लेना है। यहाँ अदरक मैंने अधिक मात्रा में लिया है। जितना अदरक लिया है उसका थर्ड पार्ट हमें हल्दी लेना है। इसे दोनों तरफ पलटते हुए अच्छी तरह सेक लेना है, जिससे ये आग पर अदरक और हल्दी अच्छी तरह पक जाए। इसे हमें मीडियम फ्लेम पर सेकना है। हाई फ्लेम पर बहुत जल्दी यह जल जाएगा। जब ये दोनों तरफ से सिक जाए तब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे पानी में डाल देंगे। पानी नॉर्मल टेम्परेचर का होना चाहिए। पानी में डालकर इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दें। जब ये अच्छी तरह ठंडी हो जाए तब इसके छिलके को हमें हटा लेना है। चाकू की सहायता से बहुत आसानी से ये छिलका अलग हो जाता है और आग पर सेकने के कारण अदरक और हल्दी बहुत सॉफ्ट हो गया है। अब एक ग्राइंडिंग जार लेना है और इसमें अदरक और कच्ची हल्दी को छोटे छोटे पीस में काट कर डाल देना है। इसका अब हमें एक पेस्ट तैयार करना है। इस पेस्ट को बनाने में हमें पानी का यूज़ नहीं करना है। इसे 2-3 बार पीसते हुए इसका एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लें। पका होने के कारण यह आसानी से पिस जाता है। इस रेसिपी को बनाने में हमें गुड़ की ज़रूरत होगी। मैंने यहाँ गुड़ को बारीक काट लिया है। यह गुड़ देसी है, इसलिए इसका कलर थोड़ा डार्क है। अगर आप मार्केट वाली गुड़ से यह गोली बनाएंगे तो उसका कलर लाइट आएगा। गुड़ को हमें चाकू से बारीक काट लेना है और यहाँ हमें गुड़ का ही यूज़ करना है। जितना पेस्ट है उसका दुगुना हमें गुड़ चाहिए। अब एक स्पेशल मसाला बना लेते हैं। इसके लिए सिलबट्टे में काली मिर्च, 4 लौंग, 4 इलायची, हरी इलायची के छिलके को हमें हटा लेना है। 1/4 चम्मच सौंफ डालकर इसे पीस लें। इसका हमें एक फाइन पाउडर तैयार करना है। जब इसका पाउडर बन जाए तब इसमें 1/4 चम्मच अजवाइन डाल दें और अजवाइन को हमें हल्के हाथों से सिर्फ दरदरा पीसना है। कुछ इस तरह का हमें पाउडर तैयार कर लेना है। एक पैन लेंगे। पैन नॉन स्टिक या मोटे तले का होना चाहिए। इसमें तैयार अदरक और हल्दी के पेस्ट को डाल देंगे और इस पैन को अभी हमें गैस पर नहीं रखना है। साथ में घिसे हुए गुड़ को भी डाल दें। अब इसे स्पैचुला से अच्छी तरह मिला लेंगे। जैसे जैसे अदरक और गुड़ मिलेगा ये हल्का चिपचिपा होते जाएगा। जब गुड़ और अदरक पूरी तरह मिल जाए तब पैन को हमें गैस पर चढ़ा देना है और गैस का फ्लेम लो कर दें। लो फ्लेम पर इसे चलाते हुए हमें पकाना है। जैसे जैसे गुड़ पकेगा ये लिक्विड फॉर्म में हो जाएगा। इसे हमें लगातार चलाते हुए पकाना है। अब इसमें 1/4 चम्मच काला नमक डालें। नमक डालकर इसे एक बार अच्छी तरह चला देंगे। इसमें अब पिसा हुआ मसाला डाल दें। सारे मसाला को डालकर गुड़ को हमें चला देना है। गुड़ को हमें लगातार चलाते रहना है क्योंकि ये गुड़ का सिरप बहुत जल्दी जल जाता है। इसमें अब 2 चम्मच घी डालेंगे। आप इसे इस तरह सिरप के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं, पर इसके छोटे छोटे बॉल्स बना लेने से इसे खाने में बहुत आसानी होगी। अब इसे पकाना है।
इसमें 1/4 चम्मच सफ़ेद नमक डालें। सफ़ेद नमक कम ही डालें क्योंकि पहले से भी काला नमक डाला हुआ है। इसमें अब 1/4 चम्मच चाट मसाला डालेंगे, जिससे ये बहुत चटपटा हो जाएगा। इसमें आपको मीठा, खट्टा और चटपटा स्वाद आएगा। आप यहाँ चाट मसाला स्किप भी कर सकते हैं। देखिए, इसे पकाते हुए मुझे अभी 7 से 8 मिनट हुआ है और यह अच्छी तरह जम गया है। इसी स्टेज पर गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इस सिरप को बाहर निकाल कर इसे चला लेना है। जब ये हल्का चिपचिपा रहे तभी इसे गैस से उतार लें, क्योंकि ठंडा होने के बाद ये थोड़ा और जमेगा। इसे गैस से उतार कर हमें लगातार चलाते रहना है, जिससे ये अच्छी तरह जम जाए। और इसे थोड़ी देर यूं ही छोड़ दें, जिससे ये अच्छी तरह ठंडा हो जाए। ये अच्छी तरह ठंडा हो गया है। अब इसके छोटे छोटे बॉल्स बनाना है। बॉल बनाने के लिए मैंने यहाँ थोड़ा सा मिश्री लिया है और उसका पाउडर बना लिया है। अब गुड़ से छोटे साइज़ का बॉल बनाएंगे। इसकी छोटी छोटी हमें गोलियां बनानी है। मैं यहाँ 4 से 5 बॉल बना ले रही हूँ। आप इस बॉल को बनाकर स्टोर भी करके रख सकते हैं और इसे रोज़ एक खाइए। सर्दी, खांसी, जुकाम से आपको छुटकारा मिलेगा। इस बॉल के ऊपर मिश्री के पाउडर को लगा देंगे, जिससे ये बॉल आपस में चिपकेंगे नहीं और देखने में भी अच्छे लगेंगे। हथेली में मिश्री रखकर कुछ इस तरह हमें रगड़ देना है। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और साथ में सब्सक्राइब भी कर दें। इसी तरह सारे बॉल्स को बनाकर मैंने मिश्री का पाउडर लगा दिया है और यह देखिए, देखने में भी कितने अच्छे लग रहे हैं। बिल्कुल ये टॉफ़ी जैसे तैयार हुए हैं, बहुत ही चटपटा। मिलते हैं अब अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।